ड्राई कॉफ में प्रॉब्लम होती है कि गला सूख जाता है लेकिन बलगम नहीं निकालता। इसमें नॉर्मल खांसी के सिरप काम नहीं करते। आपको चाहिए सूथिंग और एंटीटसिव सिरप। मेरे फार्मेसी एक्सपीरियंस से ड्राई कॉफ के लिए ये 3 सिरप बेस्ट काम करते हैं। 1 अस्कोरिल डी प्लस सिरप गला सूथ करता है और खांसी को काम करता है। 2 टोरेक्स ड्राई सिरप नाइट के टाइम बहुत रिलीफ देता है, सोने से पहले लेना बेस्ट। 3 चेरी कॉफ सिरप जिद्दी ड्राई कॉफ के लिए इफेक्टिव, पर डॉक्टर के एडवाइस से यूज करें। साथ में एक सिंपल टिप, गर्म पानी पीते रहिए, ठंडा बिल्कुल अवॉइड करें।